मैंने तमीज नहीं है तुम्हें, तमीज नहीं है तुम्हें। बड़ा दिमाग खराब। मैंने तो साइड बोलो। इमरान खान साहब ने कहा है सफाई का ख्याल रखना। यहाँ पे लोगों ने हाय गाइस, अगर आप चाहते हैं एक्स्ट्रा अर्निंग करना तो अभी के अभी 1xBet पर आए। 1xBet एक ऑनलाइन अर्निंग प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप घर बैठे बैठे एक्स्ट्रा पैसे कमा सकते हैं। नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें। रजिस्टर करने के लिए आपके सामने दो ऑप्शन शो हो रही होंगी, बाय मेल और बाय फोन। बेहतर यही है कि आप बाय फोन से करें। रजिस्ट्रेशन के दौरान आपको प्रोमो कोड की ऑप्शन शो हो रही होगी आपकी स्क्रीन पे। आपने करना क्या है, उस कोड को अपनी ऑप्शन में इंटर करना है। प्रोमो कोड से आपको फ्री बैलेंस मिलेगा जिसके थ्रू आप एक्स्ट्रा अर्निंग कर सकते हैं। डिपॉजिट करने का तरीका बहुत ही आसान है। आप किसी भी इजी पैसा, जैज़ कैश या बैंक के थ्रू अपना डिपॉजिट कर सकते हैं। तो देर किस बात की, अभी नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और हाँ, स्क्रीन पे दिए गए प्रोमो कोड को यूज करना ना भूलें। अपना ख्याल रखिए। हाँ जी, तू क्या हुआ? की कीता ही कुछ भी नहीं की कीता तू ए बर्तन नहीं हो जाए। क्यों बजाए ने मच्छर मार नहीं की है वजह की है मच्छर से मार नहीं राम ना की गल कर यार माड़ा बंदा तेनू तमीज नहीं की माड़ा पागल हो गए हो क्या? मैंने क्या किया? पता नहीं कहाँ से पागल हो। मैंने किया क्या है? ये क्या मजाक था? मैं मजाक थोड़ी कर। क्या मजाक था? मच्छर है, मच्छर। पागल हो। पता नहीं कहाँ से पागल आ गए। मैंने क्या किया? आप क्यों मार रही हो? पता नहीं कौन हो। ये की कर रहे हैं क्या हुआ? की कर रहे हैं खाला जी दा वाड़ा भाई गुब्बारा गुब्बारा आप गुब्बारा गुब्बारा ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਪਾੜਿਆ ਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਮੇਰੇ ਦਾ गुब्बारा भी पड़े तू की पा रहे पीछे ਐ ਮੈਂ ਮੱਛਰ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। तन तमीज नहीं मच्छर मारे मैं भी मारे मच्छर मार रहे तन तमीज नहीं ठा ठा बच्चा क्या हुआ? क्या किया ये आप? मैंने क्या किया? क्या दफा हो जाएं, आप कैसी बातें कर रही हैं? मैं मच्छर हैं? किया क्या ये आपने? मैं मच्छर मार रहा हूँ। ओ पागल, चले जाओ यहाँ से, जाओ। मैं क्यों जाऊँ? वो टायर फाड़ गया ये। टायर What is this? तुमने ये क्या ये आपने किया? क्या कह रही? तुम कर रहे हो? मैं? हाँ मैं कर रहा हूँ। क्यों कर रहे हो ऐसे? मच्छर मार रहा हूँ। तुमने मुझे डरा दिया है। मैंने आपको कब डराया? मैं तो मच्छर मार रहा हूँ। ये क्या बकवास है? ओ मैं आपसे कह रही हूँ, क्या बदतमीजी है? क्या हुआ? तमीज नहीं है आपको? क्या हुआ? क्या बदतमीजी है ये? कुछ तमीज नाम की कुछ चीज होती है क्या? भाई क्या कर रहे हो? मच्छर मारा है। कहाँ है मच्छर हवा में मच्छर ही होते हैं यार। भाई क्या हो गया है गर्मी है ना, ये देखो कितना गंदा है, मच्छर सारे हैं। मैं लोगों की हिफाजत कर रहा हूँ। तो जाके मारो इतनी मार फिर मच्छर साढ़े गन पे बैठे ने नहीं मैं ऊपर मारा छत पे यार। छत पे मारे साढ़े गन थले तू बजा रहे हैं ओ यदि आवाज ज्यादा होगी। आवाज ज्यादा होगी, काम नहीं तो उतर करी दे होंगे।
सॉरी यार भाई बंदा यार मैं नहीं ये बंदर क्यों बजाए ने क्यों बजाए ने ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਫਟੀ ਆਸੇ ਵਜਾ ਰਿਹਾ क्यों बजाए ने ਮੱਛਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਢਣ ਲੱਗਾ ਸੀ यार बढ़ गए यार तू पागल है यार ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਫਟੀ ਆਸੇ यार भाई ऐसे आपे मार लेंगे यार ਭਾਈ ਤਮੀਜ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸੇ ਖਿਆਲ ਅੱਛੇ ਕਰ ਰਿਹਾ यार जा यार मार क्यों रही हो? क्या बकवास है? मैं डरा रहे हो मच्छर तुम्हें? मैं आपको नहीं डरा रहा, मैं मच्छर मार रहा हूँ। बारिश की वजह से, बारिश के पानी की वजह से मच्छर कटा होता है ना। दाद बड़ा किया तुमने। जब आपने पकड़ ली तो मैंने किस तरह करना? जा रहे कि नहीं जा रहे यहाँ से? अब तो जाना ही पड़ेगा, मेरी जिम्मेदारी आपने उठा ली है। भाईजान पागल हो आप? ये क्या किया आपने? मैं थोड़ी पीता। ये आपने क्या किया? ओ मैं दिमाग नहीं। ठीक है आपका? ओ भाई मैं आप मुझे पागल लग रहे हो यार। आप ये क्या किया? भाई मैंने ये नहीं क्या किया। हरकत है यार? ये क्या हरकत है? सोने मैंने ये क्या हरकत है? सोने मैंने नहीं किया यार पता मैं नहीं पागल हो जाऊँ और कौन किसने किया? मैं तो गाड़ी का क्या ध्यान भूत है? मैं गाड़ी का ध्यान रख रहा कमाल था है यार। पता नहीं किसकी चीजें हैं पानी इधर तो इधर इधर। ओ नहीं नहीं मैंने कहाँ से आ जाते हैं? तुम्हें तमीज है कि नहीं? मैंने तमीज नहीं है तुम्हें? तमीज नहीं है तुम्हें? ये क्या बदतमीजी है ये? पागल हो? तो वैसे सैको लग रहे हो। क्या मतलब ये कर क्या रहे हो? ये कर क्या रहे हो? क्या कर रहे हो ये? मच्छर मार रहा हूँ। ऐसे मच्छर मारती मैं आपको मच्छर नजर आती हूँ? मान गई हो ना? मैं मच्छर हूँ? आपने कहा है ना आप मच्छर हो। क्या मैं तुम्हें मच्छर नजर आती हूँ? अब आप कह रही हैं। अच्छा बात तो सुने, बात तो सुने। एक छोटा सा मजाक कर रहे थे, फनी वीडियो बना रहे हैं, वो कैमरा मजाक होता है। आप गुस्सा ना करें, एक छोटा सा मजाक कर रहे हैं, वो कैमरा लगा हुआ है, वो देखें जरा, देखें तो सही। मैं तो ठीक है। नहीं कौन हो? कौन हो? कौन हो? मैं तो मच्छर मार रहा हूँ। अपनी ना दफा हो जाओ यहाँ से, बस दफा हो जाओ। लगा क्यों मारने जी यार तू चल जा कम कर जा भाई गुस्सा ना कर यार ठंडा यार गर्मी ठंडा थोड़ी है आ तो बोतल थोड़ी में है। स्टिंग पीनी स्टिंग की पीनी यार मैच हार के आए हैं अजीब यार मैं की अजीब पता नहीं कहाँ से हो। एक छोटा सा मजाक कर रहे थे, वो कैमरा लगा हुआ। नहीं क्या बंदे को डरा के मजाक कर लिया? एक छोटी फनी। अजीब पागल हो, दिमाग नहीं है। अच्छा आपसे मैं थोड़ी करता हूँ, वो कैमरा लगा का। Body or an old man, poor man, pleading with the eyes, gonna make you some peace.